Well, as election fever in India rises, my colleague Abhimanyu Sharma met and spoke with actor Arun Govil, who is a BJP candidate from the Meerut Lok Sabha constituency, and asked him about his prospects for the elections and how he is preparing. Listen in to what they had to say. I don't know about my prospects, but this kind of thing, it was expected also. They have been giving me love and honor since the Ramayan days. And उसके बाद भी कि कई बार होता है कि जब हम इलेक्शन में खड़े हो जाते हैं तो वो प्यार वो शब्द शायद कम हो जाता है कुछ, लेकिन इस बार ऐसा नहीं हुआ. इट्स टू बिग नाउ, यू नो, एंड एवरीबडी कैन सी दैट दे आर फुल ऑफ एंथुसियाज्म नाउ एंड दे आर फुल ऑफ लव फॉर मी. दे रिस्पेक्ट मी सो मच. सो फॉर दैट मैटर, आई मीन, आई कांट प्रेडिक्ट प्रोस्पेक्ट, बट इफ यू सी द स्टैटिस्टिक्स हियर, इफ यू सी द विजुअल्स हियर, it's very good. So you are not a career politician, but you were born in this city and you have lived in Mumbai. So what are your plans as far as proceeding with any developmental works would be concerned? How are you going to connect with people since you have not stayed here for... I'm already connected with people through my emotion, through my love, through my respect. I'm already... That's not the problem at all. And we'll decide once the results comes and I'm there. Then we'll decide the strategy, how to help people, what should be the development. Because since last 10 years, what the kind of development which we are watching, it's huge. And in Meerut also, the development has been huge. So, but we'll try to do it more and more faster. That's it. My final question to you, your portrayal of Lord Ram is remembered by generations. That's an iconic role, and that's of course being manifested in the support itself, which we have seen. Do you feel this wave is going to spread across the country post the inauguration of the Ram temple? Do you feel this is going to impact and galvanize the electorate in favor of the BJP across India? It will. It will, because we have been struggling so hard. We have sacrificed so much for this Ram Mandir, and we got it after 500 years of struggle. So that's a big thing. So why not? All right, Arun Govil there, a candidate and contestant there. And Sonia, you will remember Ramayana while we were growing up and his role as Lord Rama. And that's a pole plank too. He's quite confident on the basis of that iconic role. All right, moving on then. Abhimanyu, our colleague, also spoke to the sitting Minister of State for Animal Husbandry, Dairy as well as Fisheries, Sanjeev Balyan, who is, remember, contesting from Muzaffarnagar constituency. And he caught up with him to understand the plans for the district and the pole plank and agenda. Let's listen in. 51 में नए प्रोजेक्ट का एमओयू साइन हुआ है मेरे रजिस्ट्री के लिए. 8,500 करोड़ का इन्वेस्टमेंट है. एक साल के अंदर 10,000 युवाओं को रोजगार मिलेगा. मेरे जनपद के 10,000 युवाओं को रोजगार एक साथ. मेरे अगले 5 साल एक ही लक्ष्य है, मेरे जनपद के युवा को जनपद में रोजगार मिले. इतनी इंडस्ट्री लेकर नहीं, माहौल ठीक हो गया, इंफ्रास्ट्रक्चर बन गया. फ्रेट कॉरिडोर मेरे यहाँ से गुजर रहा है, कलकत्ता भी माल जाएगा, मुंबई भी माल जाएगा. 24 घंटे बिजली है, बहुत अच्छा लैंड ऑर्डर है, बहुत शानदार नेशनल हाईवे है, बहुत शानदार रेल नेटवर्क है और फ्रेट कॉरिडोर है. अब इंडस्ट्री लेकर आनी है, युवाओं को रोजगार देना. अगले 5 साल का रोड मैप यही मेरा है. सर, आप गांव में भी रहे हुए हैं, शहर में भी रहे हुए हैं, दोनों ही इलाकों की समस्याओं से आप वाकिफ़ हैं. आप उसके अलावा जो मंत्रालय आप देखते हैं केंद्रीय सरकार में, वह एनिमल हस्बेंड्री डेयरी से संबंधित है, क्योंकि कई जगह स्ट्रे कैटल की समस्या देखी जाती थी, जिससे या तो खेतों में कोई डैमेज हो जाता था या शहरों में स्ट्रे एनिमल्स के कारण लोगों को पर हमला होता था. उस पर किस तरीके का काम देखा जा सकता है आपके आने वाले टर्म में? मैंने एक पायलट प्रोजेक्ट शुरू किया है, काउ सेंचुरी बनाई है. आप जाके देखना, आप ही ना दिखाओ, आपने इतनी अच्छी काउ सेंचुरी नहीं देखी होगी. 5,000 गौवंश एक साथ रह सकता है. 4,000 पहुंच चुके हैं, थोड़े से रह रहे हैं, 5,000 अगले 10 दिन में पहुंच जाएंगे. और जनता के सहयोग से चला रहा हूँ उसको. सरकार ने बनाई है PPP मोड पर, एक सोसाइटी उसको चला रन करती है. आप देखना गौवंश की, आप अपने घर में भी इतनी सेवा नहीं करते जितनी वहाँ होती है. ये पायलट प्रोजेक्ट है, मैं चाहता हूँ ये रेप्लीकेट हो, हर सांसद अपने लोकसभा क्षेत्र में से खोले, जनता के सहयोग सरकार बनाए और जनता के सहयोग से चले. उसी वही समस्या का समाधान है. तो वो चुनाव के बाद
अभी अपने क्षेत्र में किया, दूसरे क्षेत्रों में करेंगे। सर मेरा आखिरी सवाल आपसे, डेयरी भी आपके मंत्रालय के अंतर्गत आता है, वेस्टर्न यूपी और हरियाणा ये एरिया है जहाँ डेयरी का उत्पाद काफ़ी ज़्यादा होता रहा है ट्रेडिशनली भी, किस तरीके के आप मेजर्स देख रहे हैं अपने अगले टर्म में लाने के लिए ताकि डेयरी केवल इंडिया में नहीं एक्सपोर्ट्स में भी बढ़ोतरी देखे, क्योंकि इंडिया के मिल्क प्रोडक्ट्स फिलहाल दुनिया भर में जाने जाते हैं, दुनिया भर में उनका बोलबाला है, और दूसरी तरफ ये भी है कि एक तरफ लोग इम्पोर्टेड प्रोडक्ट्स खाते हैं, दूसरी तरफ ये भी देखा जा रहा है कि भारत के प्रोडक्ट्स का एक्सपोर्ट बढ़ाया जा सके। देखिए, हमने विशेष रूप से उत्तर प्रदेश में नई मिल्क कोऑपरेटिव की शुरुआत की है, जहाँ आप खड़े हैं हरित प्रदेश मिल्क कोऑपरेटिव है, हमने 55 डिस्ट्रिक्ट्स में नई कोऑपरेटिव का गठन किया उत्तर प्रदेश में, इसी बात को आगे बढ़ाने के लिए। ये कोऑपरेटिव गुजरात के मूल मॉडल पर काम करेंगे, एक सेंट्रलाइज सिस्टम होगा, तो ये एक जो अनऑर्गेनाइज सेक्टर था इसको ऑर्गेनाइज करने का प्रयास किया, साथ के साथ ये कोऑपरेटिव अपने जो पशुपालक हैं उनका ट्रीटमेंट का प्रयास करेंगे। हर ब्लॉक में एक एम्बुलेंस आ चुकी है, वेटरनरी एम्बुलेंस, अब किसान एक फ़ोन नंबर दबाएगा और डॉक्टर एम्बुलेंस लेके उसके घर पर होगा। इतने क्रांतिकारी परिवर्तन आदरणीय मोदी जी के नेतृत्व में हुए, और अगला जो भी समय होगा, चूँकि मैं इसी फील्ड से हूँ, वेटनेरियन हूँ, तो बेहतर समझता हूँ और अच्छे प्रयास करेंगे। All right, well, that's all the updates as far as the election is concerned. Let's take a short break. When we come back, we'll get you more news and updates. Stay tuned.